नमस्ते मित्रों, मैं डॉक्टर भारती चुनीबाई भट्ट आज आपको खांसी के बारे में कुछ बातें बताना चाहती हूँ। वैसे तो आप सोचेंगे खांसी तो एक सामान्य बात है, कभी भी हो सकती है और कभी भी मिट जाती है। लेकिन खांसी यदि आपने उसको अपने शरीर में जगह दे रखी और उसका सही उपचार नहीं किया तो यह खांसी विविध प्रकार के रोग उत्पन्न कर देती है। इसीलिए सामान्य खांसी होते ही आपको उसका सही इलाज करना चाहिए। अब पहले हम ये जानें कि खांसी क्यों होती है। तो होने के कई कारण हैं। जो सामान्य खांसी हम कहते हैं वह आप कहीं गए, बहुत ठंडा खा लिया या पी लिया, उस वजह से भी, या तो ठंडी की ऋतु है और थोड़ी ठंडी आपको बाहर की लग गई तो भी जो कफ उत्पन्न होता है तो निकालने के लिए खांसी हो ही जाती है। वह खांसी 2-4 दिन में मिट जाती है। अब ये खांसी जब आती है तो हमें क्या करना चाहिए। तो सामान्य खांसी किसी को भी हो सकती है, तो हर घर में आयुर्वेद की कुछ दवाइयाँ आपको रखनी चाहिए। जैसे सीतोपल आदि चूर्ण है, सामान्य खांसी हो जाए, सर्दी है, कंटकारी लवण है, वह भी उपयोगी है। और सबसे बढ़िया है सूखा आदू यानी सूंठ का पाउडर। ये सब बातें यदि आप घर में ही संभल ले तो सामान्य खांसी तुरंत मिट जाती है। आपको उसके लिए कोई डॉक्टर के पास जाना जरूरी नहीं होता। अंदर जो कफ उत्पन्न हुआ है वो निकल जाए, खांसी अपने आप मिट जाती है। हाँ, ध्यान इतना रखना है कि तब क्या खाए क्या न खाए। खांसी जब हुई है तो आपको ठंडी चीजें न खानी चाहिए ताकि आपका कफ जल्दी निकल जाए और आपको खांसी मिट जाए। सीतोपल आदि चूर्ण खास उसके लिए ही है। थोड़ा सा लेके शहद में चाट जाइए, 2 दिन में खांसी मिट जाएगी। लेकिन यदि आपने उसका उपचार ना किया और खांसी आ रही है और आप बोलते हैं कि 2 दिन में अपने आप मिट जाएगी, तो ये आप गलत सोच रहे हैं। क्योंकि आप खांसी का यदि इलाज नहीं करेंगे और बार बार आपको खांसी होती रहेगी, हर महीने 1-2 बार, तो धीरे धीरे वह खांसी आपकी डाइजेस्ट सिस्टम को असर करके आपको श्वास के रोगी बना देगी। श्वास का मतलब है अस्थमा, वह भी खांसी का ही एक प्रकार है। आपने अस्थमा के पेशेंटों को देखे होंगे, वो खांसते खांसते लोटपोट हो जाते हैं, नींद बराबर नहीं आती, आधी रात को जाग के बैठ जाते हैं और अपने कंधे ऊपर उठा के वो सांस भरने की कोशिश करते हैं। क्यों सांस नहीं आती है? उसके अंदर पूरी पहुंचती नहीं है और तब एक आवाज सी आती है जो सांस के रोगी की खास खासियत है। साई साई आवाज के साथ उनकी सांस बाहर आती है। वह क्यों आती है, इसके लिए भी आयुर्वेद में बताया गया है। हमारे फेफड़ों में जो हवा जाती है, उनकी जो नलियां होती है, जो वायु को वहन करती है, वो बहुत ही नाजुक होती है। उस नलियों के ऊपर छोटी छोटी ग्रंथियां होती है। वह ग्रंथियां जब बिगड़ जाती है यानी वो बीमार पड़ जाती है तो वो नली के ऊपर दबाव डालती है और तब हमारी जो सांस बाहर निकलती है उसमें आवाज आ जाती है। जो सरलता से हम नॉर्मल व्यक्ति सांस लेती है वैसे श्वास वो लोग नहीं ले सकते हैं। अब बोलेंगे कि ये रोग कोई बीमारी थोड़ी है। तो जिसको अस्थमा का रोग है वो जल्दी मरते नहीं है, क्योंकि अस्थमा
मृत्यु नहीं लाता है, लेकिन यह रोग इंसान मरे तब तक उसका साथ भी नहीं छोड़ता है, यानी मरते दम तक वह इसी रोग का भोगी बने रहता है। यदि आप शुरुआत से खांसी को कंट्रोल करेंगे, खांसी क्यों होती है वह सोचकर उस खान पान को त्यज दें, तो आपको अस्थमा कभी नहीं होगा और आपका शरीर स्वस्थ रहेगा। अस्थमा के रोगी वीक हो जाते हैं खांसते खांसते, क्योंकि उसका खाना पचता नहीं है, रस बराबर बनता नहीं है और शक्ति क्षीण होती जाती है। वो जीते तो बहुत है, लंबा आयुष्य, लेकिन मरते मरते जीते हैं। यदि आपको ऐसा जीवन नहीं जीना है तो आप खांसी को तिलांजलि दें। जरा भी खांसी आए तुरंत उसका उपचार करें। मित्रों, इस कड़ी में हमने 2 प्रकार की खांसी के बारे में आपको बताया। सामान्य खांसी यदि बढ़ती है तो और कितने प्रकार की खांसी उत्पन्न हो जाती है, वो बाकी की 2 प्रकार की खांसी और चुंबक चिकित्सा से कैसे इलाज किया जाए वह हम आपको अगली कड़ी में बताएंगे। आज आपके साथ जो बीती हुई कड़ी में हमने खांसी के 2 प्रकार लिए थे, बाकी के 2 प्रकार हम आज आपके साथ चर्चा करेंगे। आप सुनेंगे कि खांसी को सामान्य समझने पर कितना विकृत स्वरूप हो जाता है और कितनी बीमारियां फैलती हैं। खांसी का तीसरा प्रकार हम आपको बताएं तो खांसी बहुत लोगों को आती है। उसमें एक है टीबी के पेशेंट, उसको भी खांसी आती है, लेकिन उस खांसी में अस्थमा के रोगी को खांसने के बाद थोड़ा सा कफ निकलता है। टीबी के पेशेंट को खांसने पर कोई तकलीफ नहीं होती है, उसको लगता है कि तो सामान्य खांसी है। हट्टे कट्टे व्यक्ति को भी टीबी हो सकता है। हमारी एक मान्यता है कि टीबी का रोगी पतला मरियल सा हो जाता है, ऐसी बात नहीं है। हट्टे कट्टे लोग भी टीबी के पेशेंट बन जाते हैं, क्योंकि उसको मालूम ही नहीं है कि मुझे टीबी है। सामान्य खांसी समझ के वो उसका कुछ ना कुछ उपचार करता रहता है। आयुर्वेद में और पुराने जमाने में इस रोग को राजरोग बोलते थे और ऐसे रोगी को अलग कमरे में रखते थे। आज के युग में पूरे फैमिली के लिए एक कमरा होता है, तो रोगी के लिए अलग कमरा कहाँ से लाए? हॉस्पिटलाइज तो कर नहीं सकते। तो टीबी के पेशेंट को जब लगे कि मुझे खांसी है, कफ नहीं निकलता है, कोई दर्द नहीं है, ऐसी सूखी खांसी जब आपको आए तो आपको तुरंत आपके ब्लड का चेकअप करा लेना चाहिए, हॉस्पिटल में जाके अपना इलाज कराना चाहिए। और सरकार की ओर से इस रोग की दवाई तो मुफ्त मिलती है, दवा जरूर और तुरंत करनी चाहिए ताकि आपकी खांसी मिटे। इस रोग के खांसी को खांसते समय कफ की जगह कभी कभी खून निकलता है। ऐसे दिन आने से पहले खांसी को रोकना जरूरी है। अब हम बड़े बड़े शहरों की बात करें तो खांसी के जो जंतु है वो आपके आसपास में कोई खांसता है तो भी आपको रोग लग जाता है। इसीलिए छोटे बच्चों को, वृद्धों को, जिसको खांसी और सर्दी हुआ है उससे अलग रखना चाहिए, यानी दूर रखना चाहिए। या तो जो खांसता है उसको अपने चेहरे पर रुमाल रखना चाहिए, उस रुमाल में यूकेलिप्टस तेल के कुछ बूंदे डालनी चाहिए। यदि रोग फैला है कोई ऐसा, और या तो आप ट्रेन में या बस में ट्रैवल कर रहे हैं, मॉल में गए हैं, मार्केट में गए हैं, तो आपको तो नहीं मालूम कि आपके इर्द गिर्द चलने वाले लोग या गाड़ी की भीड़ में जो खांसते हैं वो टीबी के पेशेंट नहीं है। तो आप अपनी रक्षा कीजिए और खांसी वाले व्यक्ति से दूर रहने की कोशिश करें। यूकेलिप्टस ऑयल इतना सुंदर और असरकारक है कि आप उसको रोज अपने पर्स में रख के 2 बूंद रुमाल में डालें तो आपको बहुत से खांसी के रोगियों
आपकी असर नहीं होगी। अब चौथी खांसी होती है जिसको गले के डिप्टेरिया या तो गले के कोई रोग है, तो उस समय आपको गले का उपचार कराना चाहिए। यदि गले में आपको लगे तो खराश है, सूजन है, तो आपको हल्दी लेके उसमें घी मिला के 1 गिलास पहले पानी पी लीजिए। उसके बाद वो मलहम जैसा बना के आप चाट लीजिए और 2 घंटा पानी न पे, तो जो गले की खराश या तो गले की कोई बीमारी की वजह से खांसी है, शरीर के अंदर से नहीं आती है, सिर्फ गले की बीमारी से सांस बराबर बाहर नहीं आती है, तो वह रोग 2 या 3 दिन में मिट जाता है। इस तरह खांसी का आप इलाज जरूर करिए। इसको सामान्य रोग मत समझिए, क्योंकि आप सामान्य खांसी का उपचार नहीं करेंगे तो भविष्य में आपको पहले अस्थमा हो सकता है, उसका भी सही इलाज ना हुआ तो शरीर क्षीण हो जाने की वजह से टीबी के जम्स जल्दी आपके शरीर को पकड़ लेंगे और आप बड़ी बीमारी के भोग बन सकते हैं। इसीलिए आपको खांसी रोकने का तरीका समझ लेना चाहिए। अब हम सोचे कि मैग्नेट कैसे खांसी रोकता है, या तो आपको कैसे शक्ति देता है कि आपको इर्द गिर्द हुए जो लोग खड़े हैं उनके रोगों का आपके ऊपर असर न हो। यदि रोज आप आगे हमने बताया है कि मैग्नेट पानी कैसे बनाया जाए, यदि वही पानी यदि आप पूरे परिवार को पिलाएं तो आपके अंदर की जो शक्ति है, जो आप खाते हैं उससे जो शक्ति बनती है वो बनी रहती है और आपके शरीर को दूसरे जम्स नहीं लगते हैं। तो कायम यदि स्वस्थ रहना है तो मैं तो यही कहूँ कि एक चुंबक पर पानी रख के पूरे परिवार को वह पानी पिलाते रहिए और रोगों से अपने आप को सलामत रखिए। आज यह कड़ी यहाँ समाप्त करते हैं, आपसे इजाजत लेते हैं। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और बार बार हमसे मिलते रहिए। नमस्ते।